लोग गाइस आज बताने वाले हैं कि आप फ्री में साउंड इफेक्ट कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। सबसे पहले आपको अपना टेलीग्राम ओपन कर लेना है और सिंपली सर्च कर लेना है शिवांश चौरसिया और क्लिक कर देना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं। आप थोड़ा ऊपर जाएंगे तो ढेर सारे साउंड, जहाँ से आप फ्री में कॉपीराइट फ्री साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं।